अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बर्ड्स लवर पी के। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। और आज हम आपको बता रहे हैं कि फीड बनाने का क्या तरीका है। तो ये आप देख सकते हैं, पानी को इस तरह आपने ले लेना है और चूल्हे के ऊपर रख देना है। और इसमें आपने इस तरह फीड डाल देनी है, वो जितने आपके पास तोते हैं उसके हिसाब से। तो इसको आपने अच्छी तरह से पकने देना है, ताकि ये जो फीड है ना अच्छी तरह से पक जाए। आपके बर्ड्स को कोई मसला ना बने, पोटा जाम हो सकता है, मूज लूज मोशन लग सकते हैं और हाजमे का मसला बन सकता है। तो इस वजह से इस तरह इसको हिलाते रहना है और इसको अच्छी तरह आपने पकाना है, ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। तो इसको थोड़ा पकने देते हैं, तो ये अच्छी तरह से बन जाए, ताकि हमारे बर्ड्स को कोई मसला मसाइल ना बने। तो ये तकरीबन तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसको जो है ना उतारेंगे, तो उतार के ठंडा करने के लिए छोड़ेंगे, ताकि ये है कि अच्छी तरह से ये थोड़ी ठंडी हो जाए। मतलब कि ज़्यादा ठंडी नहीं करनी, नीम गर्म करनी है। तो ये देख सकते हैं आप, हमारी जो फीड है वो नीम गर्म हो गई है और बर्ड जो है वो बहुत ही बेचैन है। तो फीड हम ठंडी कर रहे हैं। और ये आप देख सकते हैं कि बर्ड्स कितना बेचैन है, और ये अब इंतज़ार कर रहा है, सब तो अपनी माँ का इंतज़ार कर रहा है। क्योंकि हम इनको फीड करवाते हैं तो इनके लिए हम ही माँ होते हैं। तो अब ये हम जो इंजेक्शन है इसके अंदर फीड डालेंगे। ये आप देख सकते हैं किस तरह हम जो है ना इसको पीछे से आप खींचेंगे ना तो ये ना हो जाएगा। तो अभी हमारा बर्ड जो है ये खुद ही मुंह खोलेगा, क्योंकि इनको एक इंतज़ार होता है कि अब जो है ना फीड आएगी। ये इस तरह आपने इसका अच्छी तरह से ख्याल रखना है। इसके दो तरफ नालियाँ होती हैं, सांस वाली नाली में ना जाए। अगर सांस वाली नाली में जाए तो फिर जो है ना बच्चा मर भी सकता है। इस वजह से इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। इस तरह गर्दन को इसके पकड़ लेना है, ताकि ये है कि ये अच्छी तरह से हैंड फीड कर लें। तो ये बस इतना तरीका मुश्किल नहीं है, बस आप दोस्तों ने थोड़ी सी मेहनत करनी होती है। तो ये इंशाल्लाह जो है ना आपको सही बेहतर फील होगा। तो ये आप देख सकते हैं कि अब हमने इनको रख दिया है और दूसरे को अब हम उठा रहे हैं, क्योंकि इसको भी हमने फीड करवानी है। तो ये भी बेचारा बेचैन है, क्योंकि सुबह की इसको फीड करवाई हुई है, दिन में 3 मरतबा इनको फीड करवानी चाहिए। तो ये आपके सामने है, अब इसको भी हम फीड करवाएंगे वही इंजेक्शन के साथ। तो ये बस अभी इसको फीड करवा रहे हैं। ये देख लें, हमारे वाइल्ड लाइफ के जो है कार्ड भी हैं। तो ये एक लाइसेंस होता है वाइल्ड लाइफ का, वाइल्ड लाइफ की तरफ से। अगर आपने कश्मीरी राह रखे हुए हैं तो इनके लिए आपको वाइल्ड लाइफ का लाइसेंस होना बहुत ज़रूरी है। इसमें वाइल्ड लाइफ आपको उठा भी सकती है। तो इस वजह से ये लाइसेंस होना इसका बहुत ज़रूरी है। ये आप जो है ना थोड़ी सी मेहनत कर लिया करें, क्योंकि थोड़े से होते इसमें इन्हें पैसे नहीं लगते। तो वैसे जो लोग हैं ना इस पे थोड़ा सा नहीं करते, तो फिर मसले का शिकार होते हैं। तो ये हमारे यहाँ ब्लू टुकवायर है, पाइन एप्पल है। तो ये भी हैंड फीडिंग पे है, इनको भी हम हैंड फीडिंग करवाते हैं। ये देखना, हम जब भी हम दरवाज़ा खोलते हैं ना तो ये दस्ती बाई की तरफ आते हैं। इनको पता होता है कि हमने हैंड फीड करनी है, तो इन्होंने ही हमें हैंड फीड करवानी है। इनकी तरफ ये इंजेक्शन करते ही जाओ, ये दस्ती जो है ना मुंह खोल लेते हैं। तो ये हमने ब्लूटूथ वाई को निकाल लिया है, इसको हमने रखा है। ये देख लें, ये दस्ती हैंड फीडिंग करेगा, क्योंकि इनको पता है कि हैंड फीड इन्होंने ही करवानी है, क्योंकि इनको माँ का इंतजार नहीं होता, इनको माँ हम ही है। तो ये हम दूसरे बच्चे को भी फीड करवा रहे हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। तो बहुत ज़बरदस्त है। आपने बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। बच्चा लें, उसमें आपको ये फ़ायदा हो सकता है कि टेम आपका अच्छा होगा, तो उसको आप स्टार्टिंग भी करवा सकते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, मेहनत तो लगती ही है, मेहनत के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। तो ये माशाल्लाह देख लें, बच्चे हैं हमारे। तो ये सब हमने हैंड फीड पे इनको पाला है और पाल रहे हैं। अभी इनका थोड़ा टाइम रहता है, 10-15 दिन और इनको हैंड फीड करवाएंगे। उसके बाद ये ठीक फिर अपना दाना शाना खाना शुरू हो जाएंगे। तो जब ये दाना शाना शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह हम आपको उस पर भी वीडियो देंगे। तो बाकी आपके दोस्तों की जो है हमें ज़रूरत है, आप बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। तो इससे इंशाल्लाह और हम बेहतर वीडियो बनाएंगे। जो भी हमारे कस्टमर की डिमांड होगी, ठीक है, वो हम पूरी करेंगे। और बायो हमारे लिंक है, तो उसमें जाएं, आपको व्हाट्सएप पे आप रब्ता करें जिसको भी चाहिए होगा। कार्गो ऑल ओवर पाकिस्तान में है, तो इंशाल्लाह सबको कार्गो मिलेगा।
और धोखे शोखे वाला कोई काम नहीं है। ये हम दिखा सकते हैं कि लाइसेंस के साथ होता है, DNA के साथ होता है। ओके, अल्लाह हाफिज, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।